मकान की दीवार में जो क्रैक आ रही है उसको सही रिपेयर करने का तरीका। मकान के अंदर क्रैक आ रही है दीवारों में, उसको रिपेयर करने का सही तरीका। मानसिंह, अभी तो 10,000 रुपए आए मेरे अकाउंट में सालों से। 10,000 आए पहली बार। ये बता रहे 90,000 रुपये महीना।